आज मेरा इतना गुस्सा आ रहा है, इतना गुस्सा आ रहा है। ये चलाते चलाते कीबोर्ड उंगली मेरा दर्द करने लगा, लेकिन कंप्यूटर हमसे नहीं होगा। अगर मेरा गुस्सा चला रही है कंप्यूटर को मैं तोड़ूंगा तो तोड़ूंगा। बहुत परेशान हो गया हूँ। हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। जो मेरे पास है ये कीबोर्ड जो मैंने लाया, ये 750 रुपया में। ये कीबोर्ड VM का है, मस्त कीबोर्ड है। चलो हम अनबॉक्सिंग करते हैं कि कैसा कैसा इसमें क्या क्या होता है। जो कंप्यूटर वगैरह में, लैपटॉप में काम करते हैं, यूट्यूब चैनल में वीडियो वगैरह बनाते हैं, एडिटिंग करते हैं यूट्यूब से, ये सब मैं बताऊंगा कि ये सब कैसे करें ये कीबोर्ड से। तो ठीक है, चलते हैं अपने अनबॉक्सिंग करते हैं कीबोर्ड का। तो चलो हम इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसलिए मैंने अपना शर्ट खोल लिया। कसम से इतना ज़्यादा गर्मी है, मैंने साइकिल चला के आए कीबोर्ड लेने के चक्कर में। अब हम इसको खोलते हैं। ऐसे खोला जाता है, ऐसे खोलें। ऐसे खोलने के बाद यह है मेरा कीबोर्ड, देख रहे हो। यह है मेरा कीबोर्ड, कितना बढ़िया मज़ेदार है, देख लिया। ये क्या है, ये अगर मोबाइल हो गया, मोबाइल में कोई ऑटो जी है जो मोबाइल से भी टाइपिंग करता है कंप्यूटर सीखने के लिए, या वीडियो एडिटिंग करने के लिए मोबाइल से भी किया जाता है, और लैपटॉप में भी किया जाता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। प्यारा सा कमेंट करना कि आप कहाँ से देख रहे हो, आप भी मंगवाएंगे ऐसे। ओके।